देखिए क्लास 12th का इंग्लिश पोइट्री सेक्शन में नवा चैप्टर है स्टॉपिंग बाई वुड्स ऑन ए स्नोई इवनिंग। स्टॉपिंग माने रुकना, बाई माने पास, वुड्स माने जंगल, स्नोई माने बर्फीले जो बर्फ युक्त होते हैं, इवनिंग माने शाम। स्टॉपिंग बाई वुड्स ऑन ए स्नोई इवनिंग, एक बर्फीली शाम को जंगलों के पास रुकना। ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखी हुई है। इसका छिपा हुआ अर्थ है स्टॉपिंग इज डेथ एंड वर्क इज लाइफ, अर्थात रुकना मृत्यु है और कार्य करना ही जीवन है। ये इसका एक छिपा हुआ मीनिंग है। स्टॉपिंग बाई वुड्स ऑन ए स्नोई इवनिंग, एक बर्फीली शाम को जंगलों के पास रुकना। देखिए हुज का मतलब होता है किसके, वुड्स जंगल, दीज माने ये, आर माने है, थिंक माने सोचना, नो माने जानना, हिज माने उसका, हाउस माने घर, विलेज माने गांव, दो माने यद्यपि, सी माने देखना, स्टॉपिंग माने रुकना, वॉच माने देखना, वुड्स माने जंगल, फिलअप माने भरे हुए या ढके हुए, स्नो माने बर्फ, लिटिल माने छोटा, हॉर्स माने घोड़ा, थिंक माने सोचना, क्वियर माने आश्चर्य, स्टॉप माने रुकना, विदाउट माने बिना, फार्म हाउस माने जो खेतों पर घर बना लिए जाते हैं उनको फार्म हाउस कहते हैं, नियर माने पास, बिटवीन मध्य में, वुड्स माने जंगल, फ्रोजन माने जमी हुई, लेक माने झील, डार्केस्ट माने सबसे अंधेरी, इवनिंग माने शाम, ईयर माने वर्ष। हार्नेस बेल्स, जो घोड़े के गले में चमड़े की पट्टी बंधी हुई होती है और उसमें घंटियां लगी होती हैं, उसको हार्नेस बेल्स कहते हैं। शेक माने हिलाना, आस्क माने पूछना, मिस्टेक माने गलती, साउंड माने ध्वनि, स्वीप माने झोंका, इजी विंड माने हल्की हवा, डाउनी माने गिरते हुए, फ्लैक माने महीन बर्फ के टुकड़ों की फुहार, वुड्स माने जंगल, लवली माने प्रिय, डार्क माने अंधकारपूर्ण, डीप माने सघन, प्रॉमिस माने वायदा, कीप माने रखना, प्रॉमिसेस टू कीप वायदा को निभाना, बिफोर माने पहले, स्लीप माने सोना अर्थात मृत्यु को प्राप्त होना। देखिए इसका अर्थ, हुज वुड्स दीज आर, ये जंगल किसके हैं, आई थिंक आई नो, मैं सोचता हूं कि मैं जानता हूं। हिज हाउस इज इन द विलेज दो, यद्यपि उसका घर गांव में है। ही विल नॉट सी मी स्टॉपिंग हियर टू वॉच हिज वुड्स फिल अप विद स्नो, फिर भी वह मुझे यहाँ रुककर बर्फ से ढके हुए अपने जंगलों को निहारते हुए नहीं देख सकेगा। हुज वुड्स दीज आर, ये जंगल किसके हैं, आई थिंक आई नो, मैं सोचता हूँ कि मैं जानता हूँ। हिज हाउस इज इन द विलेज दो, यद्यपि उसका घर गांव में है। ही विल नॉट सी मी, फिर भी वह नहीं देख सकेगा। स्टॉपिंग हियर, यहाँ रुककर, टू वॉच हिज वुड्स, अपने जंगलों को निहारते हुए देखने से, फिल अप विद स्नो, जो बर्फ से ढके हुए हैं। माई लिटिल हॉर्स मस्ट थिंक इट क्वियर,
मेरे छोटे घोड़े ने इस पर अवश्य ही आश्चर्य प्रकट किया। अर्थात मेरा छोटा घोड़ा इस पर मीन्स यहाँ रुकने पर अवश्य ही आश्चर्य प्रकट करेगा। टू स्टॉप विदाउट ए फार्म हाउस नियर, कि पास में कोई फार्म हाउस भी नहीं है। बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लीक, जंगलों और जमी हुई झील के बीच में। द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर, और यह शाम भी वर्ष की सबसे अंधेरी अर्थात काली शाम है। फिर देखिए, हुज वुड्स दीज आर, ये जंगल किसके हैं। आई थिंक आई नो, मैं सोचता हूँ कि मैं जानता हूँ। हिज हाउस इज इन द विलेज दो, यद्यपि उसका घर गांव में है। ही विल नॉट सी मी स्टॉपिंग हियर टू वॉच हिज वुड्स फिल अप विद स्नो, फिर भी वह मुझे यहाँ रुककर बर्फ से ढके हुए अपने जंगलों को निहारते हुए नहीं देख सकेगा। माई लिटिल हॉर्स मस्ट थिंक इट क्वियर, मेरा छोटा घोड़ा यहाँ रुकने पर अवश्य ही आश्चर्य प्रकट करेगा। विदाउट ए फार्म हाउस नियर, के पास में कोई फार्म हाउस भी नहीं है। बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लेक, जंगलों और जमी हुई झील के बीच में। द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर, और यह शाम भी वर्ष की सबसे अंधेरी शाम है। He gives his harness bells a shake, वह अपने गले में बंधे चमड़े की पट्टी में लगी घंटियों को हिलाकर पूछता है। आस्क इफ देयर इज सम मिस्टेक, कि क्या कहीं कोई गलती तो नहीं है, कि कहीं कोई गलती तो नहीं है। द ओनली अदर साउंड, इसके अलावा जो अन्य ध्वनि है वह है केवल स्वीप ऑफ इजी विंड, हल्की हवा के झोंकों की। एंड डाउनी फ्लैक, और गिरते हुए बर्फ के कोमल महीन टुकड़ों के फुहारों की। फिर देखिए, ही गिव्स हिज हार्नेस बेल्स ए शेक, वह अपने गले में बंधी चमड़े की पट्टी में लगी घंटियों को हिला करके यह पूछता है कि इफ़ देयर इज सम मिस्टेक, कि कहीं कोई गलती तो नहीं है। द ओनली अदर साउंड इज द स्वीप ऑफ इजी विंड, इसके अलावा जो अन्य ध्वनि है वह है केवल हल्के हवा के झोंकों की। एंड डाउनी फ्लैक, और गिरते हुए कोमल महीन बर्फ के टुकड़ों के फुहारों की। जो जाड़ों के दिनों में छोटे छोटे महीन के टुकड़े, बर्फ के महीन टुकड़े गिरते हैं, उनको फ्लैग कहते हैं। द वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप, जंगल प्रिय, अंधकारपूर्ण और सघन है। बट आई हैव प्रोमिसेस टू कीप, लेकिन मुझको अपना किया हुआ वायदा निभाना है। एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप, और मुझे सोने से पहले मीलों जाना है। एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप, और मुझे सोने से पहले अर्थात मरने से पहले मीलों जाना है। इसमें कवि ने कल्पना की है कि हम जिस संसार में रह रहे हैं वो जंगलों के समान प्रिय, अंधकारपूर्ण और सघन है, लेकिन मुझे यहाँ केवल जंगलों में ही अर्थात अपने अच्छे अच्छे घरों में ही नहीं रहना है, बल्कि मरने से पहले किए हुए वायदों को निभाना है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट। आगे देखिए, द वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप, जंगल प्रिय, प्यारे, अंधकारपूर्ण और सघन है। बट आई हैव प्रोमिसेस टू कीप, लेकिन मुझे तो अपना वायदा निभाना है। एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप, और जाने से और सोने से पहले मीलों जाना है। एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप, और सोने से अर्थात मृत्यु को प्राप्त होने से पहले मीलों चलना है, अर्थात बहुत से कार्य करने हैं। ये देखिए रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखी हुई कविता है, अच्छी कविता है। आपका पोएट्री सेक्शन पूरा हो चुका है, अब देखिए प्रोज सेक्शन शुरू करेंगे।